ଆପଣମାନଙ୍କର ରହିଥିଲା 24 ଜାନୁଆରୀ 2021 ମସିହା OSSB ର ସ୍କିଲ୍ ଟେଷ୍ଟ ଓଡ଼ିଶା ଷ୍ଟାଫ୍ ଆପଣଙ୍କର ରହିଥିଲା ଯେଉଁ ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଲେକ୍ସନ୍ ବୋର୍ଡ ରହିଛି ତା'ର ଯେଉଁ ସ୍କିଲ୍ ଟେଷ୍ଟ ହେଇଥିଲା ପ୍ରଥମ ସିଫ୍ଟରେ ଆପଣଙ୍କର କେଉଁଭଳି କୋଶ୍ଚିନ୍ ଥିଲା ଏବଂ ତା'ର କେଉଁଠି କେଉଁଠି ପିଲାମାନେ ଭୁଲ କରିଥିଲେ କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ଅଣ୍ଡରଷ୍ଟାଣ୍ଡିଂ ଏବଂ ତାକୁ ପରଫର୍ମାନ୍ସରେ ଆପଣଙ୍କର କିଛି କିଛି ଭୁଲ ଥିଲା ତ ସବୁଗୁଡ଼ାକୁ ଆମେ ଓଭରଭ୍ୟୁ କରିବା ଏବଂ କେଉଁଠି ପିଲାମାନେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଭୁଲ କରିଛନ୍ତି ସେଇଟା ମଧ୍ୟ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ଓକେ ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ସବୁଠୁ ଯେଉଁ ରହିଥିଲା କମ୍ପ୍ଲିକେଟେଡ୍ ଯାହା ଥିଲା ଆପଣମାନଙ୍କର ପ୍ରଥମ କୋଶ୍ଚିନ୍ର ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍ ବହୁତ ହିଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଟିକେ ନର୍ଭସ୍ ଫିଲ୍ ହୁଏ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଏଇଭଳି କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ପଢ଼ିବେ କ'ଣ ଲେଖାଇ ଦେଖନ୍ତି ଏଠି ଆପଣ ଲେଖା ହେଇଛି ଆପଣଙ୍କର ଆଫ୍ଟର କମ୍ପ୍ଲିଟେସନ୍ ଅଫ୍ ଦ ଇଚ୍ ପାର୍ଟ ରାଇଟ୍ ଡାଉନ୍ ଦ ଷ୍ଟେପ୍ ଫଲୋଡ୍ ବାଇ ୟୁ ଟୁ କ୍ରିଏଟ୍ ଦ ଫାଇଲ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ବହୁତ ଜଣ ପିଲା ଗୋଟେ ଜିନିଷରେ ଆପଣମାନେ ଭୁଲ କରିଥିଲେ ସେଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ମେନ୍ସନ୍ ଅଛି ଫାଇଲ୍ ଆପଣଙ୍କର ଏଠି ଫୋଲ୍ଡର କହିନାହିଁ କିନ୍ତୁ ବହୁତ ପିଲା କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି କେଉଁଭଳି ଭାବେ ଫୋଲ୍ଡରକୁ କ୍ରିଏଟ୍ କରିଛନ୍ତି ସେଇଟା ଆପଣମାନେ ଏଠି ମେନ୍ସନ୍ କରିଥିଲେ ଯାହାକି ଆପଣଙ୍କ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ଟୋଟାଲି ଭୁଲ ହେବ କ'ଣ ପାଇଁ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଆପଣଙ୍କର ମେନ୍ସନ୍ ଅଛି ହାଉ ୟୁ ଦ କ୍ରିଏଟ୍ ଦ ଫାଇଲ୍ ଆପଣଙ୍କ ଫୋଲ୍ଡର କୁହାଯାଇନି କେବଳ ହିଁ କେବଳ ଆପଣଙ୍କ ଫାଇଲ୍ ହିଁ କୁହାଯାଇଛି ଓକେ ସେଇଟାକୁ ଆମେ ଠିକ୍ ରୂପେ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଖୁଥିବେ ସେକେଣ୍ଡ ଦେଖନ୍ତୁ କିଛି କିଛି ପିଲା ଯେଉଁଠି ଭୁଲ କରୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ୱାର୍ଡ଼ରେ ପାଖାପାଖି ବହୁତ ପିଲା ଠିକ୍ କରୁଛନ୍ତି କିଛି ସେଥିରେ ଆପଣଙ୍କର ଭୁଲ ନାହିଁ ଦ୍ୱିତୀୟରେ କିଛି ପିଲା ଯେଉଁ ଭୁଲ କରୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ଦୁଇଟା ଜିନିଷକୁ ଭୁଲ କରୁଛନ୍ତି ପ୍ରଥମ ଥର ହେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଯେଉଁ ରହିଛି ଏସ୍ଏ ନମ୍ବର ଯେଉଁଟାକି ଆପଣ ଟିକେ କେୟାରଫୁଲ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ଅଛି 1, 2 ଏବଂ 3 ପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ଡଟ୍ ମାର୍କ ଅଛି ଦେଖୁଥିବେ ନିଶ୍ଚୟ ରୂପେ ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ରହିଥିବ ଆପଣ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ଯେତେବେଳେ ଅଫ୍ଲାଇନ୍ ପେପର୍ ପାଇଥିବେ ସେଠି ଆପଣ ଦେଖୁଥିବେ ଆପଣଙ୍କର 1, 2 ଏବଂ 3 ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ଡଟ୍ ମାର୍କ ନିହାତି ରୂପେ ଅଛି ସେଇଟାକୁ କିଛି କିଛି ପିଲା ଭାବେ ନିଶ୍ଚୟ ରୂପେ ମିସ୍ କରିଦେଇଛନ୍ତି ଏବଂ ଆପଣଙ୍କ ଡେଟ୍ ଅଫ୍ ଯେଉଁ ବାର୍ଥ ରହିଛି ସେଇଟାକୁ ମଧ୍ୟ କିଛି କିଛି ପିଲା ଟିକେ କନ୍ଫ୍ୟୁଜନ୍ ଥିଲେ ଯେ ସାର୍ ମୋର ସାର୍ ଯେଉଁ ରହିଛି ଯେମିତି ରହିଛି ଆପଣଙ୍କ 01 ଜାନୁଆରୀ ଆପଣଙ୍କ 90 ଅଛି କାହାର 07 ଜାନୁଆରୀ ଅଛି କେହି କେହି ପିଲା କେବଳ 01କୁ ହିଁ ଏଭଳି ରଖିଛନ୍ତି ତ ଟୋଟାଲ୍ ରୂପେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବାର ରହିଛି କ'ଣ ଏବଂ ତା'ର ସଲ୍ୟୁସନ୍ କେଉଁ ରହିବ ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ନିଶ୍ଚୟ ରୂପେ ଜାଣିଯିବେ ଆପଣଙ୍କର କେଉଁଠି ଭୁଲ କେଉଁଠି ଆପଣଙ୍କ ଠିକ୍ ରହିଛି ଓକେ ତାହେଲେ ଚାଲନ୍ତୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରଥମ କହିଛି ଆପଣଙ୍କ ପାର୍ଟ ଏରେ କ'ଣ କହିଛି ପାର୍ଟ ଏରେ ଆପଣ କହିଛି ଅନ୍ ଦ ଡେସ୍କଟପ୍ କ୍ରିଏଟ୍ ନ୍ୟୁ ଫୋଲ୍ଡର ନେମ୍ ଦ ସ୍କିଲ୍ ଟେଷ୍ଟ ଆପଣଙ୍କ ଡେସ୍କଟପ୍ରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଫୋଲ୍ଡର କରିବେ ଯାହାର ନାଁ ଆପଣଙ୍କ ଦେବେ ସ୍କିଲ୍ ଦେବେ ଦ୍ୱିତୀୟରେ ଆପଣ କ'ଣ କହିଛି ଓପେନ୍ ଦ ଫୋଲ୍ଡର ଆଣ୍ଡ କ୍ରିଏଟ୍ 3 ନ୍ୟୁ ଫୋଲ୍ଡର୍ସ ଇନସାଇଡ୍ ଦ ସ୍କିଲ୍ ଟେଷ୍ଟ ଫୋଲ୍ଡର ଆପଣ ସ୍କିଲ୍ ଟେଷ୍ଟ ଯେଉଁ ଫୋଲ୍ଡର କରିଥିବେ ସେଥିମଧ୍ୟରେ ଆପଣଙ୍କର 3ଟା ଫୋଲ୍ଡର ଦେବେ ଯାହା ନାଁ ଆପଣ କ'ଣ ଦେବେ MS Word MS Excel MS PowerPoint ଦେବେ ଏବଂ ଫାଇନାଲ ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ ଗୋଟେ କ୍ରିଏଟ୍ ସର୍ଟକଟ୍ କରିବେ ଯାହା ନାଁ ଆପଣ କ'ଣ ଦେବେ ଯେଉଁ ଦେଖନ୍ତୁ ସ୍କିଲ୍ ଟେଷ୍ଟ ଆପଣଙ୍କ ଦେଖନ୍ତୁ ଦୁଇଟା ଜାଗା ରହିଛି ଆପଣଙ୍କ ସ୍କିଲ୍ ଟେଷ୍ଟ ରହିବ ଆପଣଙ୍କ ଗୋଟେ ହେବ ଆପଣଙ୍କର ଓରିଜିନାଲ୍ ଫାଇଲ୍ ଯାହାକୁ ଆପଣ ଡେସ୍କଟପ୍ରେ କରିବେ ଦେଖୁଥିବେ ଆପଣଙ୍କ ଓରିଜିନାଲ୍ର ଫୋଲ୍ଡର ରହିବ ଏବଂ ଏଠି ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ସର୍ଟକଟ୍ ଆପଣ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବେ ଓକେ ଯାହାକି ବହୁତ ଇଜି ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଆପଣଙ୍କ ଡେସ୍କଟପ୍ ପାଇଁ ନେଉଛୁ ଡେସ୍କଟପ୍ରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କ ଏଠି ନ୍ୟୁ ଅପ୍ସନ୍ ଆସିବ ନ୍ୟୁ ଅପ୍ସନ୍ ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ ଫୋଲ୍ଡର କ୍ରିଏଟ୍ କରିବେ ଏଠି ଆପଣ କ'ଣ ନାଁ ଦେବେ ଆପଣଙ୍କର ଯେହେତୁ ଆପଣଙ୍କ ନାଁ ଦିଆଯାଏ ଆପଣଙ୍କର ସ୍କିଲ୍ ଟେଷ୍ଟ ଆପଣ ସ୍କିଲ୍ ଟେଷ୍ଟ କରିବେ ଇନସାଇଡ୍ ଆପଣ ଓପନ୍ କରିବେ ଡବଲ୍ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ ଓପନ୍ କଲେ ଏଗେନ୍ ଆପଣ ଏଠି ନ୍ୟୁ ଯିବେ ନ୍ୟୁରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଏଗେନ୍ ଫୋଲ୍ଡର କରିବାର ଅଛି ଏଠି ଆପଣଙ୍କ ନାଁ କ'ଣ ଦେବାର ଅଛି ଆପଣଙ୍କୁ ନାଁ ଦେବାର ଅଛି MS Word ଆପଣ ନାଁ ଦେବେ ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ MS କୁ ଚୁଜ୍ କଲେ ସେଠି ହିଁ ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ MS କୁ ଆପଣ କପି କରିଦିଅନ୍ତୁ ଯାହାଦ୍ୱାରା ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ହେବ ଟାଇମ୍ ସେଭିଂ ହେବ ଟାଇମ୍ ସେଭିଂ ମିନ୍ସ କ'ଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ଏକ୍ସେଲ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ଏଗେନ୍ ଆପଣ ଫୋଲ୍ଡର କରିବେ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କଲେ ଏଠି ଆପଣ ନ୍ୟୁ କଲେ ଏଠି ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଫୋଲ୍ଡର କଲେ ଏଠି ଆପଣ ଅଲରେଡ଼ି MS କୁ ଟାଇପ୍ କରିଦେଇଥିବେ ଯାହାକି ଆପଣଙ୍କ ଟାଇମ୍ ଯେଉଁ କପି କରିଥିବେ ଯାହାକି ଆପଣଙ୍କୁ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ହେବ ଏଗେନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଟାଇପ୍ ନ କରିବା ପାଇଁ ଯଦି ଆପଣ MS ଟାଇପ୍ କରୁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ମଧ୍ୟ ଠିକ୍ ଅଛି ଯଦି କପି କରିଦେଲେ ମିନ୍ସ ଆପଣଙ୍କର ଟିକିଏ ଯେଉଁ ରହୁଛି ସ୍ପିଡ୍ ମୁଁ ଯାହା କହିବି ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ରହିଛି MS କୁ ଆପଣ ଟାଇପ୍ କରିଥାନ୍ତେ ସେଇଟା ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କ ଟାଇମ୍ ଟିକେ ବଞ୍ଚିବ ଓକେ ତ ଦେଖନ୍ତୁ ପାୱାର ପଏଣ୍ଟ ଆପଣଙ୍କ ଅଲରେଡ଼ି 3ଟା ଆପଣଙ୍କର ଫାଇଲ୍ ହୋଇଗଲେ MS Excel MS PowerPoint MS Word ଓକେ ଏବେ ଆମେ ଏଇଟାକୁ କ୍ଲୋଜ୍ କରିଦେବା ଏଠି ଆପଣଙ୍କର ସର୍ଟକଟ୍ କି କରିବା କହିଛି ତ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଆପଣଙ୍କର ଅଛି କ୍ରିଏଟ୍ ସର୍ଟକଟ୍ ଓକେ ଦେଖୁଥିବେ ଆପଣଙ୍କର ଏଠି କ'ଣ ଅଛି କ୍ରିଏଟ୍ ସର୍ଟକଟ୍ ତ କ୍ରିଏଟ୍ ସର୍ଟକଟ୍ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ଯିବେ ଆପଣଙ୍କର ଅଟୋମେଟିକ୍ କ'ଣ ହେବ ଗୋଟେ ଫାଇଲ୍ ଆପଣଙ୍କ କ୍ରିଏଟ୍ ହେବ ଦେଖୁଥିବେ ଏଠି ଆପଣଙ୍କର ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ ଭିଜିବଲ୍ ଅଛି ଦେଖନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କର ହେଉଛି ଅରିଜିନାଲ୍ ଫାଇଲ୍ ଯାହାକି ଆପଣଙ୍କର କିଛି ମଧ୍ୟ ସିମ୍ବଲାଇଜ୍ ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଅନେକ ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କ ସର୍ଟକଟ୍ ସର୍ଟକଟ୍ କିରି କ'ଣ ହେବ ଆପଣଙ୍କର ଏଠି ବୋଲି ଗୋଟେ ରହିଥିବ ଆପଣଙ୍କର ସିମ୍ବଲ୍ ମେନ୍ସନ୍ ହେବ ଓକେ ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ସର୍ଟକଟ୍ ଫୋଲ୍ଡର ଓକେ ତ ଏଠି ମଧ୍ୟ ଆପଣ କ୍ଲିକ୍ କଲେ କ'ଣ ହେବ ଆପଣଙ୍କ ଯେଉଁ ଫାଇଲ୍କୁ ଆପଣ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ସିଲେକ୍ଟ କରିଛନ୍ତି ତା'ର ହିଁ ଆପଣ ଇନସାଇଡ୍କୁ ଯାଇପାରିବେ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରଥମ ଯେଉଁ ରହିଥିଲା ପାର୍ଟ ଯେଉଁ ରହିଛି ପାର୍ଟ ଏକୁ ଆପଣ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଫିଲ୍ଅପ୍ କରିସାରିଛନ୍ତି ଓକେ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ କହିଛି ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଆପଣ କହିଛି ଆଫ୍ଟର କମ୍ପ୍ଲିସନ୍ ଦ ଇଚ୍ ପାର୍ଟ ରାଇଟ୍ ଡାଉନ୍ ଦ ଷ୍ଟେପ୍ ଫୋଲ୍ଡର ବାଇ ୟୁ ଟୁ କ୍ରିଏଟ୍ ଦ ଫାଇଲ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଏହି ଯେଉଁ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କ ପାର୍ଟ ଏରେ ଆପଣ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି କିଛି ମଧ୍ୟ ଫାଇଲ୍କୁ କ୍ରିଏଟ୍ କରିନାହାନ୍ତି ଏଠି ଆପଣ କେବଳ ହିଁ କେବଳ କ'ଣ କଲେ ଫୋଲ୍ଡରକୁ ହିଁ ଆପଣ କ୍ରିଏଟ୍ କରିଛନ୍ତି ସେଥିପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର କୌଣସି ପ୍ରକାର ଏଠି ଆପଣଙ୍କ ଡାଟା ଏଣ୍ଟର ହେବ ନାହିଁ ଯେ ଆପଣ କେଉଁଟାକୁ ଏଣ୍ଟର କରିବେ ଯେହେତୁ ଆପଣଙ୍କର ଏଠି କ'ଣ ମେନ୍ସନ୍ ଅଛି କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆପଣ ଟିକେ ଭଲସେ ଦେଖନ୍ତୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆପଣ କୁହାଯାଇଛି କେବଳ ହିଁ କେବଳ ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ ଯେତେବେଳେ କ୍ରିଏଟ୍ ଆପଣ ଫାଇଲ୍ ଗୋଟେ କରିବେ ସେଠି ଆପଣ ମେନ୍ସନ୍ କରିବେ ଆପଣ କେଉଁଭଳି ତାକୁ କ୍ରିଏଟ୍ କରୁଛନ୍ତି ଓକେ କିନ୍ତୁ ଏଠି ଆପଣଙ୍କ କୌଣସି ପ୍ରକାର ଆପଣ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି ଫାଇଲ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରିନାହାନ୍ତି ସେଥିପାଇଁ ଆପଣଙ୍କ Part 2A ଯାହା ରହିବ ଏହି ଯେଉଁ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍ ରହିଛି ପ୍ରଥମଟି ଆପଣଙ୍କର କିଛି ମଧ୍ୟ କାମ ବା ଲାଗୁ ହେବ ନାହିଁ ଓକେ ଏବେ ଯିବା ଆପଣଙ୍କର ସେକେଣ୍ଡ ପାର୍ଟ ଦେଖନ୍ତୁ ସେକେଣ୍ଡ ପାର୍ଟରେ ଆପଣ କ'ଣ ଅଛି MS Word ଗୋଟେ ଅଛି MS Word ଆପଣଙ୍କର କିଛି ଡକୁମେଣ୍ଟ ଅଛି ଯାହାକୁ ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ ପାରାଗ୍ରାଫ୍ ଟାଇପ୍ କରିବେ ପ୍ରଥମତଃ ଏବଂ ତା ତଳେ କିଛି ଆପଣଙ୍କର ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍ ଅଛି ଓକେ ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍ ଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ କ'ଣ ଅଛି ଏବଂ ତା'ର କେଉଁଭଳି ଭାବେ ଆପଣ ପ୍ରପର୍ଲି ୟୁଟିଲାଇଜ୍ କରିବେ ତାକୁ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିବେ ସେଇଟା ଆପଣ ଦେଖିବା ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ରଥମେ ଆପଣମାନେ ଆମେ ଅଲରେଡ଼ି ଟାଇପ୍ କରୁଛୁ ଯେହେତୁ ଜାଣିଛନ୍ତି ଟାଇମ୍ର ବହୁତ କମ୍ ଅଭାବ ରହିଛି ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ
एबे देखो तो आपन इंस्ट्रक्शन कोन कोछ आपन इंस्ट्रक्शन प्रथम कथा कोइ देखो तो ठीक कोछ मेक द पैराग्राफ जस्टिफाई बोथ साइड्स देखो तो आपन को जेबे मते जस्टिफाई अछि त हला आपन डायरेक्टली बुझिबे आपन कंट्रोल जे को ही आपन इंडिकेट करा जछि एठी आपन को जो रहि छि लेफ्ट एंड राइट एटा को मते हम सटिक रूप आपन पाखरे प्रस्तुत करबो त कोहली रहि छि दैट लेफ्ट एंड राइट ऑफ एक्चुअली मीनिंग देखो तो प्रथम कथा आपन पैराग्राफ को सिलेक्ट करले जतो आपन पैराग्राफ को सिलेक्ट करथु आपन को देखो तो एठी एही जो रहि छि देखो तो ऑलवेज आपन को देखिबे राइट साइड कोन थियो कोन केबे मते आपन को जस्टिफाइज हे नै देखो तो ऑलवेज मन तो आपन को जो रहि छि राइट साइड केबे मते आपन को जस्टिफाई सब अज डिफल्ट आपनकर कोन हो सबबले देखुथिबे एठी आपनकर स्क्रीन जो होलो अज डिफल्ट आपनकर ऑलवेज कोन रहबे आपनकर लेफ्ट अलाइनमेंट रहबो जहा द्वारा कोन लेफ्ट अलाइनमेंट होले कोन आपनकर लेफ्ट साइड जो रहुची ऑलवेज आपनकर सबबले देखुथिबे आपनकर जस्टिफाई हेकरि अछि देखंतु कथा को बुझंतु कोन कहउछु मु जे आपनकर जो रहिची आपनकर जो लेफ्ट साइड ऑलवेज आपनकर जस्टिफाई हेकरि अछि किंतु आपनकर जो राइट साइड केबंद आपनकर जस्टिफाई हेकि रहिने आपनकर कोन करिवार अछि जस्टिफाई करिवा समय कोन अछि बोथ आपनकर लेफ्ट साइड एवं राइट साइड दुरी जको आपन कोन करिवार अछि जस्टिफाई करिवा तो आपन सिंपली कोन करबे किछि करबे बस आपन सिलेक्ट करिवे एठी आपनकर रहिछि जस्टिफाई करले आपन देखो ऑटोमेटिकली आपन को दुरी देखो सेट जो आपन खाली जे चाहन ताले आपन कोन करबे ड्रैग करिके तार जो रहिछि पैसेज को जो लेंथ रहिछि आपन के इंक्रीज डिक्रीज कर परिबे अस पर आपन को सुटेबल पई तो मु कहिबे देखो तो आपन को जे तो प्रिंट ऑप्शन अछि ताले आपन बेसी ताको करिबे नै अस पर आपन को अस गुड लुकिंग पे आपन जति की आपन पे परफेक्ट लुक अछि सेते के आपन रखिबे आपन जो रहिछि तार लेंथ को आपन इंक्रीज डिक्रीज बाय थ्रू रिबन आपन करिबे नै ओके जहा की आपन को प्रिंट रे आपन को ठीक फरक पड़ि पारे तो आपन पुछिले लेफ्ट राइट कोन पे एठी लेखा जाछि सेकंड देखो तो आपन को कहिछि चेंज द फ्रंट 16 फ्रंट वर्धन देखो तो आपन कोन कछ आपन जतले आपन फॉन्ट को चूज करबे तो आपन राइट क्लिक करबे एठी आपन को आसीबो वर्धन तो आपन टाइप करबे वर्धन करबे आपन को जो फॉन्ट साइज देखो तो फॉन्ट साइज आपन को जे 16 ओके तो फॉन्ट साइज आपन केते करियो हम 16 करबे आपन को जहाँ कि बहुत इसी दिला देखो तो ये भले आपन को रही गला तृतीय आपन को कौन कोई देखो तो आपन को कही कौन ब्रेक द पैराग्राफ इनटू टू लाइन फ्रॉम द ऑब्जेक्टिव जो आपन को रही पैराग्राफ से आप कौन करेंगे द ऑब्जेक्टिव आप कौन करेंगे आप गोटे नेक्स्ट पैराग्राफ आप स्टार्ट करेंगे देखो द ऑब्जेक्टिव कौन होती है आपको एठ आप स्टार्ट होती है द ऑब्जेक्टिव तो ये आप कौन करेंगे सिंपल गोटे एंटर की देखें आपको कौन हम देखो तो आपको ये स्टार्ट हो देखुए जो आप एंटर की देखा देखिए ये आपको कौन हो ऑटोमेटिकली गोटे स्पेस आप क्रिएट से आप कौन करेंगे डिलीट बटन को एगेन प्रेस करेंगे जहाँ द्वारा कौन हम आपको जो राइट लेफ्ट आपको अलाइनमेंट जो कही जस्टिफाई से कौन हम एक्जाक्टली रोक ओके नेक्स्ट देखो आप कौन कहते नेक्स्ट आपको कहते द गिव द हेडिंग ओ एच के एंड ब्रिंग द सेंटर देखो एवं अनलाइन करेंगे आप क्या करेंगे आपको ओ एच के आपको अलरेडी अच्छी देखुए आप सॉरी देखो ये आपको अच्छी ओ एच के यहाँ को आप कौन करेंगे फ्रंट को आने आपन कौन करेंगे एंटर देते एटी आप कौन करेंगे कॉपी कले आप ओ एच को यहाँ को आप कौन करेंगे सेंटर करेंगे तो सेंटर पर आप जानते आप कंट्रोल ई अंडरलाइन आप कंट्रोल यू ओके तो आप देखते जो हेडिंग रही है आप कौन कले प्रथम तो आपने सेंटर अलाइनमेंट करते आप अंडरलाइन आपड़ी कर सारी ओके नेक्स्ट देखो आप कौन कहते सेव द फाइल इन द सब फोल्डर एम एस वन नेम विथ ओ एच के क्रिएटेड बाय यू इन द पार्ट ए देखो आप जो फाइल को क्रिएट कले कौन सेव करेंगे आपने आप जो सब फोल्डर आप निजे क्रिएट करते देखो तो सेव को जी सेव कला आप रही डायलॉग बॉक्स आसो आप जानते सेठी आप कौन करेंगे ओ एच के देते आप डेस्कटॉप पर निश्चित रूपे आप कौन करेंगे डेस्कटॉप को सिलेक्ट करेंगे ये आप देखते स्किल टेस्ट अच्छे तो स्किल टेस्ट आप जब स्किल टेस्ट गला देखते आप एम एस वार्ड अच्छे ये आप ना कौन देते ओ एच के ओके ओ एच के देखा आप करेंगे ये आप ओके आप सेव करते आप सेव होगा कि देखो गोटे कथ कह जेहतु आपको एस एस बी आप प्रिंट ऑप्शन था से बेटर हम जब आप कौन करेंगे जो आप सेटअप कला आप कौन करेंगे टी आप जस्टिफाई करेंगे देखते जो रही कलम लेंथ ब्रेथ अच्छी जेहतु आप प्रिंट रोक तो प्रिंट आप गुड लुकिंग निहा दरकार तो आप टिकट को सेट करेंगे जेहतु आप राइट साइड लेफ्ट साइड आप विजिबल प्रॉपर्ली रहा दरकार पेज लेआउट को जी पेज लेआउट आप केवल गोटे बॉर्डर को क्रिएट कर दिंतु आप जस्ट फॉर गुड लुकिंग ओके इतनी कर दिंतु आप सेव कर दिंतु आप कौन प्रकार भूल हम जहाँ कि देखो जब प्रिंट प्रिव्यू जाए देखो आप प्रिंट प्रिव्यू कले देखते बहुत आप गुड लुकिंग रोक जेहतु आप कौन कहते हैं गोटे सिंपल बॉर्डर देते ऑब्वियसली आप एग्जाम कह जाए बॉर्डर देते हैं तथा जब आप बॉर्डर देते केवल भूल हम ना जेहतु आप लुकिंग गुड पर आप गोटे बॉर्डर ही आप क्रिएट करेंगे और देखते बहुत सुंदर देखा जब आप भावे करेंगे ओके तो यही आपको जो है एम एस वार्ड क्वेश्चन को आम कंप्लीट करवा टेक ए प्रिंट आउट वार्ड फाइल आप प्रिंट आउट आप निजे पारे या फिर आपको जो एक्जामिनर अच्छे से मैं आपको प्रिंट फाइल दे पारे ओके एवं जी आप एक्सेल फाइल टू एक्सेल फाइल आप कौन क्वेश्चन अच्छे देखते रही है एक्सेल फाइल जो देखिए एक्सेल फाइल आपको जो क्वेश्चन था बहुत इजी था किसी पे तथा टी जो रही है डेट फंक्शन को लेकिन बोरी थे देखो प्रथम कथ आप क्वेश्चन कौन कहे क्रिएट ए एक्सेल फाइल विद द नेम देखो ये आप कौन कहे आपको जो एक्सेल फाइल करी आपको आप नेम कौन देते आपको एम्प्लॉय बोली आप ना देते देखो जो आपको रही जो मुझे कहवाक भूलीगली जो आप रही प्रथम जो इंस्ट्रक्शन आपकी आफ्टर कंप्लीट द इज पार्ट राइट द स्टेप फॉलोड बाय यू टू क्रिएट द फाइल देखिए आपको जो पार्ट ए तो किसी आपको दरकार ना कि पार्ट बी जो आप एम एस वार्ड को कले आप कौन कले
गोटे फाइल को क्रिएट करते कौली डाटा टाइप कले मेनसन करेंगे तो सिंपल आपड़ कौन करेंगे आपंकर एग्जाम जो रही टाइम जब आप अच्छी आप कौन करेंगे आपको जो टाइपिंग स्पीड अच्छी तेल आप कौन करेंगे डायरेक्टली आप जो एम एस वर्ड अच्छी ही आप डायरेक्टली टाइप करेंगे दे कौन हाउ टू क्रिएट ए फाइल ओके ये आप निजे टाइप कर हाउ टू क्रिएट ए फाइल ओके ये आप कौली क्रिएट फाइल कल तार आपने लिखे तो आप कौन करेंगे स्टेप वन देते स्टेप वन आप कौन कले आप देखो प्रिवियसली आम कही हो आप कौन कहे दुईटा प्रोसेस कर प्रथम प्रोसेस कौन आप डेस्कटप को जी डेस्कटप देखो आप राइट क्लिक करेंगे ये राइट क्लिक कला न्यू अच्छी न्यू देखो आप अच्छे एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट ये आप गोटे प्रोसेस अच्छे यहाँ कर पारे या फिर आप कौन करेंगे आप रही स्टार्ट बटन को प्रेस करेंगे स्टार्ट बटन पर आप कौन करेंगे एम एस ऑफिस को जी एम एस ऑफिस गला पर आप अच्छी कौन देखते ये अच्छी एम एस वर्ड रही तो आप दुईटा प्रोसेस करेंगे प्रथम आप थ्रु आप स्टार्ट बटन आप अलग टे कौन रोचे आपको बै थ्रु आप राइट क्लिक ओके तो आप देखते ये मुझे प्रथम तो आप लिखीदेवि आप बै आपण जो रही स्टार्ट बटन थ्रु मु ओके तो स्टेप वन कौन कले आप क्लिक ऑन द स्टार्ट बटन ओके आप स्टेप टू आप कौन कर स्टेप टू आप कौन कर देखते जहाँ आप स्टेप फॉलो करेंगे सीटा को आप लिखा पड़ो जेहतु आप फाइव मार्क अच्छे से तो स्टेप टू कौन कले आप रन कले इन द रन आप कौन कर रन में कौन कर सर्च सर्च द ऑफिस आप 2007 कही तो हाला आप 2007 मध्य डायरेक्टली एंटर करेंगे जेहतु से कही 2007 ओके रहा स्टेप थ्री आप कौन लिखे सिलेक्ट द आप रही है आप कौन चूज लिखिपर चूज द एम एस वर्ड 2007 ओके ये लिखे ये कौन टू मेक द फाइल तो मेक द डॉक्यूमेंट फाइल आप लिखिपर ओके डॉक्यूमेंट फाइल तो यही आप जो रहा आप कौन करेंगे देखो जो रही आप स्टेप तीनो स्टेप आप कौन करेंगे इजिली आप जो फाइल आप क्रिएट करेंगे ओके तो यहाँ आप कौन करेंगे अलग जो चाहते तो आप कौन करेंगे मझे आप गोटे सेप अच्छे सेप आप ड्रइंग करेंगे जहाद्वारा कौन आप आउटपुट दूर जगह अलग अलग रहीपर ओके तो जब आप समय अच्छे तो आप जो स्टेप को टाइप करेंगे या फिर आप जो रही टोटाली जो तीनटा जगह आप क्वेश्चन रही है आप पार्ट ए पार्ट बी पार्ट थ्री और पार्ट डी अच्छे जो आप चार जगह पार्ट सरला आपको इजिली आप करेंगे ओके तो यहाँ आप टाइपिंग डिपेंड कैम आप मेंटली फोर्स डिपेंड करते आप फास्ट अच्छे के प्राक्ट प्रिवियसली करते ये क्वेश्चन को प्रिफेयर करने ओके देखो नेक्स्ट आप एक्सेल देखो एक्सेल आप कौन कहते देखो एक्सेल कहते क्रिएट एन एक्सेल फाइल विथ नेम एम्प्लॉय देखो आप जब आप एक्सेल फाइल करते हैं आप कौन करेंगे राइट क्लिक करेंगे ये आप न्यू जी न्यू देखो आप ऑप्शन अच्छे देखु आप रही तीन ऑप्शन एक्सेल अच्छी देखो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल आप क्लिक करेंगे ये आपको ना कौन देवर से आपको ना देवे एम्प्लॉय ओके एम्प्लॉय भी आप गोटे ना ये आप क्रिएट करेंगे ये एंटर करेंगे जहाँ आप कौन हम यही आप एक्सेल गोटे आप फाइल क्रिएट होके जहाँकि आम प्रिवियस आप डाटा ये पुट कर रखी हो तो देखु ये आप कौन करेंगे एम्प्लॉय बोली गोटे एम एक्स एक्सेल आप गोटे फाइल क्रिएट करेंगे ओके तो यही जो देखिए देखते आप क्रिएट एक्सेल फाइल द नेम एम्प्लॉय यहाँ ही आपको मेनसन करार अच्छे आप स्टेप तले ओके तो देखो आप डाटा कौन बोली डाटा आप इनसर द फॉलोइंग इनफॉरमेशन देखो ये जो इनफॉरमेशन अच्छे आप एसएन नेम डेट ऑफ बर्थ बेसिक पे डीए और टोटल और बेसिक ओके यही जो रही है यहाँ को ऑलरेडी आप देखो फिट कर रखी होके तो ये आप डाटा आप मैनुअल भाव टाइप करेंगे मैनुअल भाव टाइप कला आप स्क्रीन ये आस नेक्स्ट आप इंस्ट्रक्शन देखिए इंस्ट्रक्शन आप कौन कहे प्रथम कहे आप फॉर्मेट द कॉलम नेम सेंटर एलाइन देखो आप जो रही नेम जो रही नेम को आप कौन करेंगे सेंटर करेंगे तो शिफ्ट धरी आप कौन सिलेक्ट करेंगे आप रही कौन करेंगे आप देखते ये सेंटर एलाइनमेंट अच्छे सेंटर एलाइनमेंट आप इजिली करेंगे ओके सेकेंड जहाँ देखो आपने स्क्रीन टी आप भलसे देखते हैं आप जो रही एसएन नंबर आप कौन अच्छे आप इच वन टू थ्री पर आप डॉट मार्क अच्छी तो देखो जो मैंने ये देखते आप मैनुअल जो आप वन टाइप कला डॉट मार्क देते देखते ये आप ऑटोमेटिक कौन हो आप डॉट मार्क से रिसीव करेंगे देखो जब डॉट कले जब सेकंड सिलेक्ट करेंगे मोर एट कौन हो सिलेक्ट होना तो ये केस आप कौन करेंगे आप रो तीन जगह आप सिलेक्ट करेंगे से कौन करेंगे कंट्रोल वन को प्रेस करेंगे कंट्रोल वन जब आप प्रेस करेंगे आपको पाखे यही गोटे फॉर्मेट सैल डायलॉग बॉक्स आसिब से आप कस्ट्यूम को जी कस्ट्यूम कौन करेंगे आप जीरो पॉइंट भले आप गोटे टाइप करेंगे देखु आप स्क्रीन में कौन करुँ आप जीरो सहित गोटे पॉइंट अटाच करेंगे जहाद्वारा कौन आप वन पर डॉट मार्क ऑटोमेटिक आप आसो आप ओके करेंगे एवं देखो आप वन पर डॉट टू पर गोटे डॉट थ्री पर डॉट ऑटोमेटिक आप क्रिएट होके तो ये किसी किसी पे बहुत एग्जाम आप मिस करते नेक्स्ट आप देखते नेक्स्ट आप देखो कैलकुलेट द डीए यूजिंग द फर्स्ट रो एंड कॉपी द सेम फॉर द अदर आप डीए कैलकुलेशन करेंगे डीए तो आपको किसी हार्ड नहीं आप जस्ट 25 करेंगे तो बेसिक सैलरी मल्टीप्लाई आप 25%
एंटर करेंगे आपंकर देखते आसगले ये भाई ओके तो जहाँ को आप ड्राक कले आपको इजिली आपने करेंगे निश्चित रूप बहुत कम पे भूल थी नेक्स्ट आप कैलकुलेट द टोटल यूजिंग द सम फंक्शन आप जानते सम फंक्शन बहुत इजी आप इजिकल टू देते सम देते ये अधिक समय ने आपर डायरेक्टली सेल रेज को सिलेक्ट करेंगे एंटर करेंगे आप समझे आसो ओके जहाँकि आप कौन हम ड्राक कले आप टोटल रूप पाइबे नेक्स्ट देखते आप कौन कहला फॉर्मेट द डीए कलम विथ टू डेसिमल पॉइंट देखो ऑलरेडी आम कौन अच्छे टू डेसिमल आसी जाइए जो मैं आसी नथिबो एठी आप देखते रही रही देखो डेसिमल इनक्रीज और डेसिमल डिक्रीज पे आप दुईटा को सिलेक्ट करी आप कौन करेंगे आप रही इनक्रीज डिक्रीज आप करेंगे ओके देखो इनक्रीज डिक्रीज आप करेंगे जेहतु आप किसी स्क्रीन लॉक नथिला तो आप इजिली आप करें ना आप कौन करेंगे आप कंट्रोल वन को प्रेस करेंगे अगेन आप देखते ये रही आप नंबर पर नंबर देखते ये आप डेसिमल प्लेसेस रही है आप देखते डेसिमल प्लेसेस रही है आप डेसिमल प्लेसेस जाकर आप कौन करेंगे यही जो रही दुईटा को आप सिलेक्ट करेंगे ओके नेक्स्ट देखो आप इंस्ट्रक्शन कौन कहे नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन आप देखो फॉर्मेट द डीओबी विथ एक्सेल डेट फॉर्मेट देखो एक्सेल डेट फॉर्मेट आपको डेट ऑफ बर्थ लिखबार अच्छे देखो डेट ऑफ बर्थ आप कौन करेंगे तीन टा आप जो रही आप रो को सिलेक्ट कले कंट्रोल वन को प्रेस कले देखो ये आप डेट बोली आप गोटे ऑलरेडी आप मेंशन अच्छी देखुवे आप रही है डेट डेट देखो आप जोटा को गोटे सिलेक्ट करेंगे किसी पे कहते सर केवल ही केवल डी डी एम एम वाई वाई यही फॉर्मेट ही देखो आप डेट फंक्शन में किसी कहुए से आप जो रही लिस्ट ऑफ डेट फॉर्मेट क्या चूज करेंगे कौन से प्रकार आप भूल हम ना देखा देखो मुझे कहूँ जो सपोज आप लिखिंट देखुवे आप मार्च यही आप करती आप जनवरी वन यही अच्छे आप ठीक हम जब आप यही आप विजिबल ना आप कंट्रोल वन को प्रेस कले आप देखते ये रही केवल केवल देखते आप डी डी एम एम वाई वाई अच्छे देखते यही अच्छी आपको ठीक हम जेहतु किसी आप भूल हम ना जेहतु ये आपको स्क्रीन में देखुवे आप कौन मेनसन अच्छे आप डेट बोली आपकी मेनसन अच्छे तहत आप जो डाटा आपड़ी इनसर्ट कर एक्सेल ये कौ भाव नहीं डेट भाव आप ओके से कौन प्रकार भूल हम जदि आपने तीनोटे जाकर आप कौटा सिलेक्ट करते या फिर आप कौन करेंगे कंट्रोल वन को प्रेस करेंगे कस्ट्यूम जाकर आप कौन करेंगे ये आप रही एम एम आप रही स्लाश डी डी आपर वाई वाई आप टाइप करेंगे ओके तो देखते यही आप कले कौन प्रकार भूल हम ना तीनोटे जाक आप सठिक आप जोटा को सिलेक्ट करेंगे आप किसी भूल हम ना किसी किसी पिला कहते सर जनवरी बोली मोर आसूस आप वरी हे आप ठीक अच्छे ओके नेक्स्ट आप कौन कहला नेक्स्ट कहला आप सेव द फाइल अज द एम्प्लॉई पे इन द सब फोल्डर देखते ये आप कौन करेंगे अच्छे सेव द फाइल अज द एम्प्लॉई पे करेंगे कौटी करेंगे आप जो एम एक्स एक्सेल बोली आप क्रिएट करते से आप कौन करेंगे करेंगे कितु ता पूर्व देखते आप गोटे क्वेश्चन आप मेनसन थी कौन क्रिएट ए फाइल आप जो कौ भाई करते तार प्रोसेस लिखे तो निश्चित रूप आप कौन करेंगे ये आप लिखे कौन ये थोड़ा जब आप टाइम अच्छी आप करेंगे या फिर आप जो रही टोटाली चारिटे जाक पार्ट को आपने फिलअप कला करेंगे ओके क्रिएट द फाइल ओके तो आप कौन करेंगे किसी स्टेप लिखे स्टेप वन आप कौन करते आप स्टेप वन कौन थी आप कौन कले राइट क्लिक आप निजे टाइप करेंगे राइट क्लिक ऑन द डेस्कटॉप आप करते ओके डेस्कटॉप कला पर आप कौन कले सेठी आप चूज करते आप क्या आपण मानक जो थी एक्सेल फाइल को सेठी आप कले कौन कले क्लिक ऑन न्यू एठी आप क्लिक ऑन न्यू करते एठी आप स्टेप थ्री कौन रही है स्टेप थ्री आप जो करते सॉरी स्टेप थ्री रही है स्टेप थ्री आप कौन कले इन द ड्रॉप डाउन डीआर ओपी आप करेंगे ड्रॉप डाउन सिलेक्शन सिलेक्शन ये आप कौन करेंगे चूज द न्यू एमएस वर्ड 2007 ओके ये नेक्स्ट कौन करेंगे टू क्रिएट द फाइल अज गिव द नेम कौन ना दी आपने नेम दी आप एम्प्लॉय दे तो यही आप रही ओके एवं आप सब जो इंपोर्टेंट हूँ आप देखो एक्सेल बहुत पे भूल करते जहाँ आप प्रिंट पाई प्रिंट पाई जो आप जाए बहुत पिला भूल होता तो प्रथम कथ देखते जो आप प्रिंट जी प्रथम कथ हूँ आप जो रही सेल को प्रथम आप सिलेक्ट करेंगे मुझे जूम कमे दूसरे देखते सेल मीनस आप रही ए वन टू आपको जितकी पर्यटन आप टाइप करते आप सेल को प्रथम सिलेक्ट करेंगे ये आप देखते बॉर्डर रही आप ऑल बॉर्डर कर दिखाँ या फिर आपको आउटर थिक बॉर्डर करें ओके यही गुड़ाक कला आप कौन करेंगे आप देखते पेज लेआउट को जातु पेज लेआउट देखते ये आप अच्छी कौन देखते ग्रिड लाइन्स हेडिंग और प्रिंट अच्छी तालोल आप कौन करेंगे ये चारिटे जाक आप अन् करदे जहाद्वारा आप कौन हम देखो ये चारिटे जाक अन् कला ही आप गोटे प्रपर्ली आप सिलेक्शन हम एवं आप कौन करेंगे ये आप सेल को सिलेक्ट कले आप देखो प्रिंट एरिया अच्छी प्रिंट एरिया जाकर आप कौन करेंगे
प्रिंट देखो ये आसार प्रकार सेट प्रिंट एरिया ओके सेट प्रिंट एरिया को क्लिक करके रखिथे ओके एवं आप फाइल को आप कौन करेंगे सेव करेंगे जिते बदली आपको कह जाए इंस्ट्रक्शन कह जाए प्रिंट बाहर करूँ तो आप डायरेक्टली कौन करेंगे प्रिंट जी प्रिंट प्रिव्यू देखुदेव आपको देखो प्रिंट प्रिव्यू आपको कौन भले हो यही हो जो थी आप देखो टोटाल भी भिजिबल हम आप को सेल आप कौली एंटर करते तरह फाइल कौन करते ओके जदि आप प्रिंट भ्यू आप करना देखते ये आपको सो मार्जिन अच्छे आप सो मार्जिन को मैं ये करेंगे ओके सो मार्जिन कल मैं आप किसी भूल हम ना ओके आप कौन करेंगे डायरेक्टली प्रिंट आप बाहर करेंगे या फिर आपको जो एक्जामिनर अच्छा से मैं यू प्रिंट बाहर करेंगे कितु आपन जब बॉर्डर देना तो आप लुकिंग देखिए कौली रही है देखो मुझे आप जो रही बॉर्डर गुड़ाक जब मुझे हटे दिए आप लुकिंग आपके भल रहा है से जब बॉर्डर देखते आप बहुत बहुत भल स्कोर रोह बहुत इंप्रेसन रोक ओके नेक्स्ट जब आप देखो नेक्स्ट आप कौन रही है आपको पावर पॉइंट रही है देखो पावर पॉइंट आम बहुत समय नब ना जहाँ कि बहुत आपको इजी रही है पांचटा आप करेंगे से आप कौन करेंगे एम्प्लॉय इनफॉर्मेशन देते गोटे आप सेकंड आप कौन रही सेकंड आप रही जो रही जो रही तीन टाइम ना रही आपको आशा दास उषाराणी विक्रम महांत रही तो आपको जो रोच इंपोर्टेंट रोचे आप स्लाइड नंबर तीन जहाँकि आप कॉपी द एक्सेल इनफॉर्मेशन एंड प्रिपेयर द पार्ट सी इन द पेस्ट तो आप देखते जो आपे अलरेडी गोटे बनई रखीअु ये देखो आप रही तो पेज सेटअप जहाँ आप देखुदेवे से अलमोस्ट आप सब कौन हुए लैंडस्केप अनुसार ही था कि आपे भावे प्रिंटर आप लैंडस्केप ही पार्टी जेहतु इंस्ट्रक्शन किसी लिखा जाए आप पेज लेआउट आप कौन रही जेहतु आप किसी मैंने मेनसन नहीं आप लैंडस्केप रोक या फिर पोर्ट्रेट रोक तो आप जानवे ना आप भाव प्रिंट रोक से आप कौन करेंगे आप जो सेट डाटा को इनफर्मेशन सेट करेंगे आप वेल जो आप पोर्ट्रेट मोड और लैंडस्केप मोड दुईटा जो आप सुइटेबल है भाई आप डाटा को इनपुट करेंगे ओके प्रथम स्लाइड देखते प्रथम स्लाइड आप एंटर करते आप एम्प्लॉय इनफॉर्मेशन आप रखी द्वितीय स्लाइड देखते आप रही तीन टाइम डाटा को एंटर करते हैं जो तृतीय स्लाइड आम कौन करेंगे आप तृतीय स्लाइड आप क्वेश्चन में कौन कह तृतीय स्लाइड कह इन द थर्ड स्लाइड कॉपी एंड कॉपी द एक्सेल इनफॉर्मेशन एंड प्रिपेयर द पार्ट सी ओके जो आप रही जो एक्सेल आप जो डाटा को प्रिपेयर करते हैं कॉपी करके ये पेस्ट करेंगे तो ओके तो देखो ये आप डाटा पुट करते हैं आप स्टेप किसी दरकार नहीं आप कौन करेंगे प्रथम सिलेक्ट करेंगे जहाँ जो आप डाटा एंटर करते हैं आप कौन करेंगे ये आप कॉपी करेंगे कॉपी कला देखते आप एक्सेल को जी आप कौन करेंगे पेस्ट करेंगे ओके जो आप पेस्ट करेंगे देखते आप गोटे टेबुल आसो टेबुल आप जो रही सैज को आपके इनक्रीज करेंगे कि बहुत इनक्रीज करेंगे ना जेहतु आप जो रही प्रिंट पेपर आप मे भी टी आप कंफर्टेबल आप रही ना ओके से कौन करेंगे आप जो रही बेसी लेंथ ब्रेथ को बढ़े ना अज पर आप भिजिबल जितकी दरकार से अनुसार आप इटा आप डाटा फिक्स करेंगे ओके देखो आप रहा थर्ड स्लाइड है देखते ये आप रही कौन फोर्थ स्लाइड आप कौन करेंगे आपको गोटे क्लिप आक्टर जो रही है से आपको आइकन करार अच्छे ओके तो सिंपल आप कौन करेंगे आप स्लाइड फोर को जातु स्लाइड फोर आप ब्लांक रोक ये आप इनसर्ट जातु इनसर्ट देखते आप क्लिप आर्ट अच्छे क्लिप आर्ट जी ये आप देखते जितने आप क्लिप आर्ट करेंगे आप राइट साइड किसी आसो तो ये आप किसी गोटे करेंगे सपोज आम गोटे बस देवा तो बस बोली आप टाइप करेंगे गो करेंगे ये आप आसीज यटा को आप कौन करेंगे कॉपी कलापर ये आप कौन करेंगे पेस्ट करेंगे ओके तो देखो यार साइज आप इनक्रीज डिक्रीज करेंगे अज पर आपर जो रही देखुवे ये आप डायरेक्टली करेंगे ओके एवं देखिए आप कौन कही लास्ट आप बहुत इजी कही फिफ्थ स्लाइड कौन कही आप थैंक्स गोटे वार्ड आक्टर आप प्रेजेंट करेंगे तो देखो आप डुप्लिकेट आप करेंगे आप न्यू स्लाइड कंट्रोल एम को प्रेस करेंगे ये आपको कौन करार आप गोटे वार्ड आक्ट करार तो यहाँ को आप कौन करेंगे प्रथम डिलीट करेंगे जहाँ भी आप ब्लांक अच्छे डिलीट करदेव प्रथम ओके डिलीट कलापर देखते आप इनसर्ट जी इनसर्ट आप वार्ड आर्ट अच्छे तो वार्ड आर्ट को जी आप जहाँ आपको अज बोले आपको लुकिंग गुड अच्छे आप चूज करेंगे ये आप कौन करेंगे आप थैंक्स बोली आप खाली गोटे टाइप करेंगे ओके थैंक्स कह जाए देखु टे हाँ एक्जाक्टली थैंक्स आप कौन करेंगे ये आप रही थैंक्स बोली आप ये आप टाइप करेंगे ओके तो यही भाव आप कौन रही आप रही पावर पॉइंट जो होता है एक्सेल और एम एस वर्ड जो क्वेश्चन थे आप सल्यूशन करेंगे ये आप देखते लास्ट आप जो रही फाइल ये आप कौन करेंगे लिखिपर तो कौली आप फाइल को आप क्रिएट करते तो आम आशा करूँ निश्चित रूप जो रही भिडियो आप हेल्पफुल रोक कौटी भूल करते या फिर जब किसी भी डाउट होते हैं आम कमेंट सेक्शन कहीपरेंगे ओके देखते ये आप रही थैंक्स को आप स्माइल करेंगे जो आम कैपिटल करूँ आप डायरेक्ट ये थैंक्स को आप स्माइल करेंगे तो मुझे भावुँचे अज पर आप एक्जाम दे आसते तो आप निश्चित एग्जाम हल थी जब भी किसी डाउट होता है आप कमेंट सेक्शन में आप निश्चित रूप से जनवे थैंक यू।